अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, देखें आगे अभी ये गाड़ी है 2019 मॉडल बुलान है। इसके अंदर से एक आवाज़ आ रही है, मैं आवाज़ सुना देता हूँ आपको और उसके बाद खोलते हैं, देखते हैं किस चीज़ की आवाज़ है इसमें। तो अगर आपको इस तरह की आवाज़ आ जाए तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप खोल के चेक कर सकते हैं कि ये आवाज़ किस चीज़ की है और कितनी ख़तरनाक है ये आवाज़ आपको आ गई होगी। ये आवाज़ इसके अंदर की है। इसको खोलते हैं और देखते हैं इसके अंदर किस चीज़ की आवाज़ है, टाइमिंग बेयरिंग की है या और किसी चीज़ की आवाज़, और खोल के आपको दिखाता हूँ मैं भी। ये रहा बेयरिंग, ये रहा बेयरिंग, इसकी नॉइस है इसकी, तो ये हम रिप्लेस करेंगे। ठीक है।